तो देखो बात कुछ ऐसी है कि हमारा हेज बढ़ गया, बोले तो दुश्मन की आबादी, तो फिर अपनी सुरक्षा के लिए गन तो मंगवानी पड़ती है। तो फिर क्या मैंने ये 350 रुपये देकर ना अमेजोन से ये गन को मंगवा दिया। आप इसको मंगवा सकते हैं, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो देखो इसके साथ में आती है गन और छोटी छोटी आती है गोल गोल बुलेट। इसको आप ना आगे से मोड़ के इसके अंदर बुलेट डालनी पड़ती है। तो चलिए इसको मोड़ देते हैं, मोड़ने के बाद इसके अंदर बुलेट लगाते हैं। इसको देखो चलाएंगे उससे पहले अगर आप प्यारे बाहर से वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे, आप कमेंट नहीं करते पहले आप कमेंट जरूर करोगे। देखो इसकी पावरफुल कितनी तेज है, देखो आप बिजली को सामने रख के इसको मारते हैं तो चीज़ नीचे गिर जाती है।